Hello everyone, in this video we discuss about efficiency of reciprocating compressor. Firstly we discuss PV diagram of reciprocating compressor. In PV diagram reciprocating compressor 4 to 1 process represents suction zone where actual volume which is insert in compressor, that means V1 minus V4 is the actual volume यहाँ represent किया हुआ है 1 to 2 पॉइंट पर आपकी कंप्रेशन प्रोसेस अप्लाई होगी। जो आपने एक्चुअल वॉल्यूम इंसर्ट करा है 4 to 1 पॉइंट पर कंप्रेसर के अंदर, अब कंप्रेसर उसे कंप्रेस करेगा तो जो भी टाइप के आप प्रोसेस अप्लाई कराएंगे, मे बी वो पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस हो, जैसे हमने यहाँ पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस रिप्रेजेंट की है। अगर आप चाहें तो एडियाबैटिक प्रोसेस भी अप्लाई करा सकते हैं। तो जिस भी प्रोसेस से आप कंप्रेस करें उस कंप्रेशन प्रोसेस से ये कंप्रेस होगा। देन 2 पॉइंट पर जो आपका कंप्रेस प्रेशर है उसे हम डिलीवर कराएंगे जहाँ भी हमें उसका यूटिलाइज करना है। नाउ अगेन सेम प्रोसेस आपकी कंटिन्यू रिपीट होती जाएगी। 4 to 1 पॉइंट पर जो आपकी वॉल्यूम है वो एक्चुअल वॉल्यूम है जो भी इंसर्ट हो रहा है आपके कंप्रेसर के अंदर। 3 to 1 पॉइंट पर अगर हम रिप्रेजेंट करना चाहें तो ये स्विफ्ट वॉल्यूम रहेगा, और बिफोर 3 जो आपका जोन रहेगा दिस मस्ट बी क्लियरेंस वॉल्यूम, और क्लियरेंस वॉल्यूम स्विफ्ट वॉल्यूम को अगर हम एडअप करते हैं तो दिस वन इज अ टोटल वॉल्यूम। नाउ volumetric efficiency. So firstly we discuss definition of volumetric efficiency. Volumetric efficiency is a ratio of actual volume of air or gases to be insert in compressor upon swept volume. तो actual volume लिखा हुआ है एवरीवन VA से रिप्रेजेंट है, और जो swept volume उसे रिप्रेजेंट किया हुआ है BS से। तो BA अपॉन BS, अगर हम इस PV डायग्राम की मदद से BA की वैल्यू देखें तो that must be V1 माइनस V4 एंड VS तो V1 माइनस V3। नाउ हमने BS और B3 दोनों का हमने सब्ट्रैक्शन और एडिशन में लिया हुआ है। अगर हम इसे कैंसिल आउट करें रिजॉल्व करके तो आप देख सकते हैं B1 माइनस V3 अपॉन V1 माइनस V3 आपका कैंसिल आउट होकर बन आ जाएगा। और ये जो B3 और B4 है अगर हम इसे सेपरेट लिखें इन नेक्स्ट स्टेप तो ये ऐसे रिप्रेजेंट होगा। जो आपका BS रहेगा इसे हम BC से रिप्रेजेंट कर सकते हैं क्योंकि ये हमारा क्लियरेंस वॉल्यूम है, जैसा कि आप डायग्राम में भी देख सकते हैं। तो यहाँ जो B3 लिखा हुआ है उसे हमने कन्वर्ट कर दिया BC के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया हुआ है। नाउ जो B1 माइनस B3 है दिस इज अवर स्वेप्ट वॉल्यूम, तो उसे हमने स्वेप्ट वॉल्यूम से रिप्रेजेंट किया हुआ है नेक्स्ट स्टेप। तो जो आपकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी है वो यहाँ तक स्टेप हम रिजॉल्व कर चुके हैं 1 प्लस BC अपॉन BS माइनस B4 अपॉन BS। नाउ इस टर्म में हम बोथ साइड ऊपर नीचे हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं BC का, तो अगर हम BC अपॉन BS को रिजॉल्व करने की कोशिश करें तो ये हमारा बन जाएगा अगेन क्लियरेंस रेशियो, क्योंकि क्लियरेंस रेशियो हमारा क्लियरेंस वॉल्यूम अपॉन स्वेप्ट वॉल्यूम होता है। तो यहाँ भी आपने क्लियरेंस रेशियो बना लिया, यहाँ भी क्लियरेंस रेशियो बन जाएगा। और ये B4 जो अपॉन B3 जो है तो हम हमने अप्लाई किया हुआ है पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस 3 to 4 प्रोसेस के अंदर। तो अगर हम उससे कंक्लूड करें तो इन केस ऑफ पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस B4 अपॉन B3 इक्वल टू P3 अपॉन P4 टू द पावर 1 अपॉन n, और ये जो P3 है ये हमारा हाई प्रेशर है और P4 हमारा लोअर प्रेशर है। तो इसे हम ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं B4 अपॉन B3 इक्वल टू P3 अपॉन P4, या फिर हाई प्रेशर अपॉन लोअर प्रेशर। तो इसे हम पुट कर देंगे अगेन, तो हमारा ये फॉर्मूला मिल जाएगा। दिस इज अवर मेन फॉर्मूला ऑफ वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी ऑफ रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। इसी फॉर्मूले को भी हम इस फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ हमने C कॉमन कर दिया हुआ था, तो ये हमारा वही सेम फॉर्मूला है उसे, बट हमने इस टर्म में भी रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो दिस इज अवर वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी ऑफ reciprocating compressor. Thank you everyone.